जी भैया देखिए बता रहे हाँ एक काट का सलाई बनवा चलिए ये भैया मजा होता ना सबके ऐसे काम ना चाहिए यो बोले के पूरी का आई हो पूरी कैसे हो सकता है ऐसी गाड़ी हमारे पास और है। स्टेशन पे उतर जाइए, बाहर चाय चुकड़ कर लीजिए और देखिए 3 पहिए की एक गाड़ी है जिसको बड़े प्यार से लोग कहते हैं टेम्पो ऑटो रिक्शा।